गाइस फानी साउंड इफेक्ट एक ऐसी चीज़ है जो आपकी वीडियो में जान डाल देता है। तो क्या आप भी ढूंढ ढूंढ के परेशान हो चुके हो कि कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कहाँ से मिलेगा, जो अभी फिलहाल सभी लोग यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, तो मैं आपको दो वेबसाइट के बारे में बताऊंगा। तो पहला जो वेबसाइट है वो है mixkit.com। तो आइए मेरा मोबाइल स्क्रीन पर मैं इधर आपको बताता हूँ कि कैसे डाउनलोड करना है। तो गाइस आप लोगों को सर्च कर लेना है www.mixkit.com और पहला वेबसाइट आपको जो आएगा उधर क्लिक कर लेना है। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे इधर चार ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको साउंड इफेक्ट में क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको ऊपर बहुत सारे ऑप्शन दिखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, इधर फानी जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करके फिर फानी कर देना है। जैसे ही करेंगे तो बहुत सारे आपको फानी क्लिप मिल जाएगा। तो गाइस एक चीज़ मैं बता देता हूँ, नीचे जो आपको ग्रीन कलर का जो ऑडियो दिखने को मिलेगा ऑडियो क्लिप, उसको डाउनलोड मत कीजिएगा, नहीं तो कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। तो गाइस ये है आपका ऑडियो क्लिप, मैं आपको सुनाकर दिखा देता हूँ। ठीक है, इस तरह का बहुत सारा आपको ऑडियो क्लिप मिल जाएगा, मतलब फानी साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, तो गाइस दूसरा जो वेबसाइट है उसका नाम है myinstance.com। तो मेरा सबसे फेवरेट वेबसाइट है। तो गाइस चलिए मोबाइल स्क्रीन पर। गाइस आप लोगों को टाइप करना है myinstance.com एंड फर्स्ट वेबसाइट में आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको फानी साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, जैसे कि मैं आपको सुनाकर दिखा देता हूँ। तो सभी ट्रेंडिंग और वायरल फानी साउंड इफेक्ट्स आपको इधर मिल जाएगा। आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। थैंक यू, धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो पर।